आज हम एक प्यारी सी चिड़िया बनाना सीखेंगे। सबसे पहले एक गोल आकार बनाइए। यही चिड़िया का शरीर है। अब एक छोटी सी चोंच और एक आंख बनाइए। इसके बाद साइड में एक पंख बनाइए। अब पीछे की तरफ पूंछ बनाकर उसमें डिटेल जोड़िए। नीचे पतले पैर और छोटे पंजे बनाइए। आखिर में इसे पीले रंग से रंग दीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके बताइए। ऐसी ही और